खुद्दारी से शुरू करते हैं कि लोगों से अब कैसा गिला करूँ लोगों से अब कैसा गिला करूँ और जो नाजनीन बेगारत है उनसे क्यों है मिला करूँ मेरे अलफाजों में है खुद्दारी के बोल तू अगर कहे तो मैं मतला राफिया का दिया सब में तेरा ही जिक्र किया करूँ और एक मुक्तक मैंने लिखा था कि नक्ष यादो के मिटा करके चला जाओंगा नक्ष यादो के मिटा करके चला जाओंगा ख्वाब मैं सारे तेरे जला करके चला जाओंगा तू समझता है परसाह खुद को परसाह का मतलब होता है पारस बनाने वाला कि तू समझता है परसाह खुद को मैं आइना तुझको दिखा करके चला जाओंगा और तुझे लगता है कि मेरे आने से गमगीन है तू फिक्र ना कर मैं अपने सारे गम उठा करके चला जाओंगा अरे क्या कहा तू रोकना चाहती है मुझे क्या कहा तू रोकना चाहती है मुझे अरे हट पगली इस बार जाओंगा तो तुझे बता करके चला जाओंगा और तेरी महफिल में हूँ तो परिशान ना हो, मैं तो सिर्फ और सिर्फ हाले दिल सुना करके चला जाओंगा और एक है कि लगाकर इस्क का बाजार गुजारा हम नहीं करते, बिछडने वालों को पीछे से पुकारा हम नहीं करते वो अपने हो या मेरा इस्क ही हो यारो, वो अपने हो या मेरा इस्क ही हो यारो, दोखे बाज हो जाए तो गवारा हम नहीं करते और कर लू जो एतबार, कर लू जो एतबार तो कभी तूटने न देना, भरोसा तूट जाए तो दूबारा हम नहीं करते और अब हम चलते हैं Heartbreak की तरफ रुस्वाईयां, दर्द कि उसने दिल तोड़ा है मेरा और रकीब के साथ राते गुजार रही वही पड़ी है एक चादर मेरी वही पड़ी है एक चादर मेरी सिल्वटों के साथ आसू बहा रही उसने दिल तोड़ा है मेरा और रकीब के साथ राते गुजार रही है वहीं पड़ी है एक चादर मेरी सिल्वटों के साथ आसू बहा रही है वो चादर भी बेसरमी के किसे देखकर मेरी वफाओं पर मुस्कुरा रही है और एक तू है पगली हर दूसरे सक्स को गले लगा कर मुझे धोखेबाज बता रही है और एक मुक्तक मैंने लिखा था कि पहले तो उनको उड़ने उड़ाने की पड़ गई पहले तो उनको उड़ने उड़ाने की पड़ गई फिर उन्हें आस्मा जमी पे लाने की पड़ गई क्या क्या गवा दिया है महबत में आज तक क्या क्या गवा दिया है महबत में आज तक एक दिन मुझे भी नस्य में हिसाब लगाने की पड़ गई अब तक कदीम जख्म हरारत में थे जालिम को अपना जुल्म बढ़ाने की पड़ गई और जिद्दत गम-े-हयात की दिल में लिए हुए गम-े-हयात का मतलब होता है पसीना जीवन होना ठीक है जिद्दत गम-े-हयात की दिल में लिए हुए मैं रो रहा था और उसको हसाने की पड़ गई और इजहारे इसक करने ही वाला था मैं अचानक से उसे वापस जाने की पड़ गई और एक सेर अर्ज करना चाहूंगा कि दिल के परखच्चे उड़ गए एक नया आसिया बनाने में बहुत वक्त जाया कर दिया हमने तुम्हें मनाने में तुम रुक्सत लोगे हमसे हमने ये सोचा न था उजड़ गया सब जिन्दगी बसर की जिस जमाने में और एक लाइन का जो है छोटा सा मुक्तक है कि उसने कहा एक और मौका दो उसने कहा एक और मौका दो मैंने कहा लो चलो एक बार फिर से मुझे धोखा दो धन्यवाद झाल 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 झाल